चाइना साला पागल हो गया है। वो एक ऐसा हाईवे बना रहा है जिस पर इंसानों को गाड़ी चलाना मना है। और सुनो, वो पागल नहीं है, उसको ये दिखाना है कि ट्रक ड्राइवर को ट्रक चलाने के बाद रेस्ट की जरूरत होती है और ट्रेवल्स ह्यूमन होने की वजह से एक्सीडेंट भी ज्यादा होते हैं। तो जिंकुआन से मिंगसुई तक 400 किलोमीटर तक एक लंबा हाईवे बन रहा है जिस पर एआई पावर ड्राइवरलेस ट्रक चलेंगे, वो भी 24/7, जिससे लॉजिस्टिक सर्विस फास्ट हो जाएंगी। जब सब कुछ इन्हीं से होगा तो एक्सीडेंट होने का चांस भी कम हो जाएगा। और चाइना ने इसका जिंकुआन मिंगसुई ग्रीन डिजिटल हाईवे नाम रखा है। क्या ये चीज इंडिया बनाकर इसी तरह कर सकता है? कमेंट में बताना।